हे व्हाट्सअप गाइस, वेलकम टू दिस वीडियो। और आज के इस वीडियो में जो हम एक पीसी बिल्ड करने वाले हैं जो कि 50,000 रुपीज के अंदर का एक गेमिंग पीसी बिल्ड है। अगर आप 50,000 रुपीज के अंदर एक गेमिंग पीसी बिल्ड करने की सोच रहे हो तो ये वीडियो आपको जरूर देखना चाहिए। और ये वही पीसी है जिसका हम गिव वे करने वाले हैं। ये गिव वे हमारा थोड़े दिन पहले ही एंड हुआ है। इसमें काफी लोगों ने जो है पार्टिसिपेट किया था, तो इन सभी लोगों को जो है सबसे पहले तो मैं थैंक यू कहना चाहूंगा। और इसका जो विनर है उसका भी मैंने अनाउंसमेंट जो है फेसबुक, यूट्यूब, ट्विटर तीनों प्लेटफॉर्म पे जो है कर दिया था। लेकिन अगर आपने वो चेक नहीं किया तो मैं आपको बता दूं कि आशीष शर्मा जो कि हिमाचल से है वो इस गिव वे को जो है जीत चुके हैं। और विद इन 5 डेज उन तक ये पीसी जो है डिलीवर कर दिया जाएगा। और जो लोग नहीं जीते हैं, जिन्होंने पार्टिसिपेट किया तो नहीं जीते, उनको निराश होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आने वाले टाइम में ऐसे बहुत सारे गिव वे आपको इस मेरी चैनल पे देखने को मिल जाएंगे। तो चलिए अब बिना किसी टाइम वेस्ट किए जल्दी से यहाँ पे इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कैबिनेट से। तो गिवे के लिए सबसे पहले मैंने सिलेक्ट किया था एंटेक NX200, जिसका रिव्यू भी मैंने अपने इस चैनल पे अपलोड किया था। और उसकी जो क्वालिटी है वो मुझे खुद पसंद नहीं आई, तो मुझे लगा कि उसको चेंज करना चाहिए। और मैंने उसके बाद यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया ट्रिप्टोनेक्स का GX2000, जो कि एक स्टाइलिश गेमिंग पीसी कैबिनेट है। और ये एक ट्रांसपेरेंट साइड पैनल और प्री इंस्टॉल 4 रेड कलर LED फैन के साथ आता है। ये सच में एक वैल्यू फॉर मनी पीसी कैबिनेट है। बहुत जल्दी आपको इसका भी फुल रिव्यू वीडियो मेरे इस चैनल पे चेक करने को मिल जाएगा। इसके बाद प्रोसेसर की बात करें तो जैसा कि मैंने बताया था, यहाँ पे मैंने सिलेक्ट किया है Ryzen 5 2400G, जो कि इंटीग्रेटेड वेगा 11 ग्राफिक कार्ड के साथ आता है। और ये 4 कोर 8 थ्रेड सपोर्ट करता है। और इसमें आपको जो है 3.6 गीगाहर्ट्ज बेस क्लॉक स्पीड मिल जाती है और 3.9 गीगाहर्ट्ज तक जो ये बूस्ट भी हो सकता है। तो डेफिनेटली ये जो एक पावरफुल प्रोसेसर है, 50,000 रुपीज के अंदर अगर आप कोई पीसी बिल्ड कर रहे हो गेमिंग के लिए तो ये सबसे बेस्ट सिलेक्शन है। लेकिन आप चाहो तो इंटेल का 9th जनरेशन कोर i5 9400F प्रोसेसर भी सिलेक्ट कर सकते हो। दोनों का परफॉर्मेंस एंड प्राइस जो है ऑलमोस्ट सेम है, या कह सकते हो कि 9400F जो है इससे थोड़ा सा बेटर है। सिंगल कोर परफॉर्मेंस उसका यहाँ से इससे कंपेयर में थोड़ा सा बेटर है, लेकिन उसमें आपको कोई इंटीग्रेटेड ग्राफिक नहीं मिलता, जबकि इसमें आपको वेगा 11 मिलता है। तो अगर आपने अच्छा डेडिकेटेड ग्राफिक कार्ड सिलेक्ट किया है तो आप जो है 9400F के लिए जा सकते हो। या फिर आप थोड़ा टाइम और वेट कर सकते हो तो आप Ryzen 5 3rd जनरेशन का भी वेट कर सकते हो, जो कि काफी ज्यादा पावरफुल प्रोसेसर होने वाला है। इसके बाद सबसे मेन ग्राफिक कार्ड की बात करें तो मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया एस्पायर का Radeon Nitro Plus RX 570 4GB DDR5 ग्राफिक कार्ड। अगर आप 50,000 रुपीज के आसपास अभी कोई गेमिंग पीसी सोच रहे हो तो RX 570 अभी के लिए सबसे बेस्ट वैल्यू फॉर मनी ऑप्शन है। आप NVIDIA 105 Ti या 1650 के साथ भी जा सकते हो, लेकिन उससे बेटर गेमिंग परफॉर्मेंस आपको इस कार्ड से मिल जाएगा। और आप इसमें कोई और ब्रांड भी जो है सिलेक्ट कर सकते हो, जैसे कि MSI Armor RX 570 Gigabyte या कोई और ब्रांड भी जो आप सिलेक्ट कर सकते हो। मैंने यहाँ पे इस ग्राफिक कार्ड को इसलिए सिलेक्ट किया क्योंकि मैंने अभी तक कोई एस्पायर का कोई भी ग्राफिक कार्ड ट्राई नहीं किया था, तो वो मैं करना चाहता था। ये इजीली नहीं है, जितने भी AAA टाइटल गेम है जैसे कि Apex, PUBG PC, Far Cry 5, GTA 5 उनको ये स्मूथली रन कर लेगा और आपको एक डिसेंट FPS प्रोवाइड कर देगा। बात करें मदरबोर्ड की तो यहाँ पे मैंने सिलेक्ट किया है Asus Prime A320M के मदरबोर्ड, जो कि माइक्रोएटेक्स मदरबोर्ड है, MP4 सॉकेट के साथ आता है। और ये Ryzen 1st एंड 2nd जनरेशन दोनों ही प्रोसेसर को सपोर्ट करता है। और इसमें आपको ड्यूल रैम स्लॉट भी मिल जाता है, जो कि मैक्सिमम 32GB 3200 मेगाहर्ट्ज तक रैम सपोर्ट करता है। इसके अलावा आपको इसमें M2 SSD का भी स्लॉट मिल जाता है। और वो सारे फीचर्स आपको इसके अंदर मिल जाते हैं जो कि एक एंट्री लेवल के मदरबोर्ड में होने चाहिए। रैम मैंने यहाँ पे सिलेक्ट की है Corsair की LPX 3000 mAh की 8GB DDR4 रैम। आप इसकी जगह पे 2800 mAh की रैम भी सिलेक्ट कर सकते हो, लेकिन गेमिंग के लिए मैं रिकमेंड करूंगा कि आप एटलीस्ट 3000 या 3200 mAh की रैम सिलेक्ट करें। इसके बाद स्टोरेज की बात करें तो मैंने यहाँ पे सिस्टम ड्राइव के लिए सिलेक्ट की है SSD ड्राइव, जो कि है 120GB की SP580 2.5 इंच SSD ड्राइव है। आप चाहो तो इसमें जो है M2 SSD ड्राइव भी इंस्टॉल कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे मदरबोर्ड में M2 SSD ड्राइव इंस्टॉल करने का ऑप्शन है। तो आप Samsung EVO या फिर WD Green के साथ जा सकते हो, लेकिन मेरे पास ऑलरेडी ये SSD ड्राइव पड़ी थी तो इसलिए मैंने यहाँ पे इसको सिलेक्ट कर लिया। और गेमिंग के लिए मैं रिकमेंड करूंगा कि एटलीस्ट आप 240GB की SSD ड्राइव इंस्टॉल करें। दूसरे स्टोरेज के लिए मैंने सिलेक्ट की है 7200 RPM की Seagate Barracuda 1TB SSD ड्राइव, जो कि आपके फोटोज, मूवीज, वीडियोस और दूसरी फाइल को स्टोर करने में आपकी मदद करेगी।
इसके बाद CPU कूलर की बात करें तो यहाँ पे मैंने सिलेक्ट किया है AMD का प्रिज्म RGB कूलर, जो कि स्टॉक कूलर है लेकिन Ryzen 7 प्रोसेसर के साथ आता है। आप चाहो तो Ryzen 5 के साथ जो स्टॉक कूलर आता है वो भी इंस्टॉल कर सकते हो, लेकिन अगर आपको ओवरक्लॉक करना है तो आपको एक अच्छा आफ्टर मार्केट एयर या लिक्विड कूलर डेफिनेटली लगाना पड़ेगा। यहाँ पे मेरे पास ये ऑलरेडी पड़ा हुआ था तो मैंने इसको सिलेक्ट कर लिया। अदरवाइज आप मार्केट से कोई और अच्छा एंटेक या फिर कूलर मास्टर का एयर कूलर जो है खरीद सकते हो। इसके बाद वाईफाई के लिए यहाँ पे मैंने सिलेक्ट किया है टेराबाइट मिनी 500 Mbps वायरलेस वाईफाई एडेप्टर, जो इस पीसी में एक अच्छी वाईफाई इंटरनेट स्पीड प्रोवाइड कर देगा। पावर सप्लाई के लिए यहाँ पे मैंने सिलेक्ट किया है कोर्सियर का VS550, जो कि 550 वोल्ट का पावर सप्लाई है, जो कि इस पीसी के लिए इनफ है। वैसे तो 450 वोल्ट ही इस पीसी के लिए काफ़ी है, लेकिन मैंने यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा रखा क्योंकि फ्यूचर में अगर इस पीसी में कुछ अपडेट करना है तो वो यहाँ से ईजिली हो सकता है। और इस पीसी गिवअवे में मैंने गेमिंग कीबोर्ड एंड माउस देने का भी जो है प्लान किया, तो यहाँ पे मैंने गेमिंग माउस के लिए सिलेक्ट किया है रेड गियर का 820 RGB गेमिंग माउस, जो कि अगर 1000 रुपीज के अंदर एक RGB गेमिंग माउस देख रहे हो तो एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। आपको इसका भी फुल रिव्यू वीडियो बहुत जल्दी मेरे चैनल पे देखने को मिल जाएगा। इसके बाद गेमिंग कीबोर्ड की बात करें तो यहाँ पे मैंने सिलेक्ट किया है रेड गियर का जूल हैमर 2-in-1 गेमिंग कीबोर्ड, जो कि 3 LED कलर और डिटेचेबल नंबरपैड के साथ आता है। आपको इसका भी फुल रिव्यू वीडियो मेरे चैनल पे जल्दी देखने को मिल जाएगा। तो बस ये सारी चीजें थी जो मैंने इस पीसी बिल्ड के लिए सिलेक्ट की थी। आगे जल्दी से इस सारे पार्ट्स को मैं असेंबल कर लेता हूँ और फिर मैं आपको इसका पूरा एक ओवरव्यू दे देता हूँ और फाइनली हम इसके बेंचमार्क टेस्ट और गेमिंग परफॉर्मेंस भी चेक करेंगे। Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds chirping and I hear my name, grasping into life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah. Lions gonna come. The birds have just begun. तो फाइनली हमारा ये पूरा पीसी बन के जो है तैयार हो गया है। पूरा केबल मैनेजमेंट मैंने आपको यहाँ पे नहीं दिखाया क्योंकि उसमें जो है काफी ज्यादा टाइम लग जाता है और आप वो देख के भी जो है बोर हो जाते हैं। तो ये है फाइनल बिल्ड। वैसे ये RGB पीसी तो नहीं है, लेकिन फिर भी रेड कलर के फैन और जो RGB कूलर है उसके साथ काफी हद तक आपको एक RGB वाला फील ये दे देता है। काफी स्टाइलिश एंड गेमिंग वाली फीलिंग इस पीसी से अभी जो मुझे मिल रही है। और सच में कहूँ तो ये पीसी देख के इतना अच्छा लग रहा है मुझे कि मुझे अब इसका गिव अवे करने का भी मन नहीं हो रहा है, क्योंकि रेड कलर के साथ सच में एक गेमर वाली फील इस पीसी से मिल रही है। और इतना ही नहीं, इसका जो बेंचमार्क स्कोर है वो भी काफी अच्छा रहा। जितना परफॉर्मेंस हमें एक 50,000 रुपीज की गेमिंग पीसी से मिलना चाहिए उतना यहाँ पे मिल गया है। गेमिंग की बात करें तो सारे गेम इस पे टेस्ट करने के लिए मेरे पास इतना टाइम नहीं था, क्योंकि मुझे बहुत जल्दी इस पीसी को विनर तक पहुंचाना था। तो मैंने इसमें सिर्फ जो है एपेक्स इंस्टॉल करके चेक कर लिया। हाई सेटिंग पे गेम एकदम जो है स्मूथ वर्क कर रहा है, कोई भी लैग यहाँ पे मुझे नहीं देखने को मिला। अप्रोक्स 60 to 70 FPS मुझे इस गेम से मिल रही थी। तो जितना मैंने गेमिंग परफॉर्मेंस इस पीसी से एक्सपेक्ट किया था उतना मुझे इससे मिल गया। तो ये था हमारा गिव अवे पीसी बिल्ड, या आप इसे 50,000 रुपीज़ तक का एक गेमिंग पीसी बिल्ड भी कह सकते हो। तो बहुत जल्दी ये पीसी जो है विनर तक पहुंचा दिया जाएगा और आने वाले टाइम में ऐसे बहुत सारे गिव अवे जो आपको मेरे इस चैनल पे देखने को मिल जाएगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को जो है लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ऐसे टेक्नोलॉजी की दुनिया से अगर जुड़े रहना चाहते हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को जो है सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए।